खांसी तो आप किसी भी वजह से कर सकते हो, चाहे वो अपर रेस्पिरेटरी इरिटेशन हो, इन्फ्लेमेशन हो, एलर्जीज हो, नेजल एलर्जीज की वजह से पीछे खांसी हो, या लंग्स में इन्फेक्शन हो, एलर्जी हो। बहुत कारण है खांसी आने के। एस्थमा का और खांसी का ये रिलेशन है कि एस्थमा में खांसी हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती। खासकर एस्थमा में जो मेन सिम्टम है वो है ब्रीदिंग डिफिकल्टी, सांस जरा मुश्किल से आना, एग्जर्शन पे सांस चढ़ना, छाती से शाय शाय की आवाजें आना। किसी किसी केस में खांसी भी प्रोमिनेंट हो जाती है, लेकिन खांसी जो है एस्थमा का मेन सिम्टम नहीं होता। थैंक यू।